वेलकम टू हेल्थ केयर एट होम। एक बड़ी आम समस्या है लोगों को खांसी की, और कई लोगों को ऐसी खांसी आती है कि वो रात भर सो नहीं पाते हैं, रात भर खांसते रहते हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है? बड़ा सिंपल सा सोल्यूशन है। आप ये काली मिर्च हर घर में उपलब्ध होती है, हर घर में होती है। तो ये 7 दाने लगभग काली मिर्च के ले लें आप, और इसको पीस लें। अब ये काली मिर्च आपकी पिस गई है, तो आपको क्या करना है कि इसको इस तरह से खाली कर लें, और इसमें मिक्स करना है शहद। लगभग 1 चम्मच शहद इसमें डाल लें, और इसको मिक्स कर लें। अब ये जो आपका तैयार हो गया है शहद और काली मिर्च का पेस्ट, इसको रात में, केवल रात में ही प्रयोग करना है इसका। इस बात का आप ध्यान रखें। इसको आप रात में लेके मुंह में रख लें, धीरे धीरे गले से नीचे उतरने दें, और इसके बाद इसके ऊपर पानी ना पिएं। थोड़ी जलन होगी, लेकिन तब भी पानी ना पिएं। आपकी खांसी बंद हो जाएगी और आप रात भर आराम से सो सकेंगे। तो अगर आपकी भी ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो हमें मेल करें, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी प्रॉब्लम का घर में ही सोल्यूशन कैसे हो सकता है ये आपको बताएं। और बाकी तो हमारी मनोकामना है कि आप व्यस्त रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और हमसे मिलते रहें। धन्यवाद।